أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 23 جولائی 2021 امید ہے سارے ساتھی خیریت سے ہوں گے گزشتہ تو نہیں عید چل ہی رہی ہے عید کا آج تیسرا دن ہے آپ سب ساتھیوں کو عید مبارک اس میسج کو شیئر کر دیجئے تاکہ تمام ساتھیوں تک لیٹسٹ اپ ڈیٹ اور جو سٹریٹیجی ہے وہ پہنچ جائے ریگارڈنگ اپ گریڈیشن جو سیلریز کے ایشو ہیں پروونسز میں اور وفاق کے اندر بھی جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ بجٹ سے پہلے میں نے آپ لوگوں سے اپ ڈیٹ کیا تھا کہ سیکنڈ ویک آف جولائی جوائنٹ سیکٹری سے کیا بلکہ فائنینس ڈویژن سے بھی سمری موو ہو جائے گی مگر ہمارے سے وفاقی ملازمین جو ہیں اور دیگر جو لا اینڈ فورسز میں ہم لوگ نہیں آتے ہیں شاید ہم محب وطن نہیں ہیں یا ہمارے احساسات نہیں ہیں یا جذبات نہیں ہیں دیگر معاملات کیونکہ الحمدللہ ہمارے اللہ خوش رکھے آرمی کے ساتھیوں کی ابھی ریسنٹلی میں نے آپ لوگوں سے 26 جون کو شیئر کر دیا تھا کہ ہمارے آرمی کے ساتھیوں کی تنخواہ 15% مزید بڑھنے جا رہی ہے اور اس کا سٹانس یہ لیا گیا ہے کہ ہمارے آرمی کے ساتھیوں کا مورال جو ہے وہ بلند ہونا چاہیے دیگر کسی ساتھیوں کا کوئی مورال نہیں ہے ان کی اہل خانہ نہیں ہے اور کوئی دیگر معاملات نہیں ہے آلدو کہ وفر بجٹ موجود تھا 160 ارب روپیہ پے اینڈ پینشن کی مد میں رکھا گیا تھا جس میں سے صرف 82 یا 83 ارب روپیہ جو ہے وہ دیا گیا ہے پھر اس کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر عشرت حسین اس میسج کو شیئر کیجئے گا پرائم منسٹر آف پاکستان تک بھی یہ میسج پہنچنا چاہیے ایک ڈاکٹر عشرت حسین صاحب بٹھائے ہوئے ہیں انسٹیٹیوشنل ریفارمز کے نام کے اوپر اور وہ ہر دفعہ آتے اپنا چورن بیچتے ہیں کہ ہم یہاں سے اتنی پوسٹیں کم کر دیں گے اتنے لوگوں کو نکال دیں گے تو یہ معاملات ہو جائیں گے انسٹیٹیوشنل ریفارمز کی طرف سے بندہ ان سے یہ پوچھے کہ آیا کہ آپ نے کوئی یہ پرپوزل بھی دی ہے کہ اس ادارے کی بہتری کے لیے اتنے پوسٹیں ہم کریٹ کریں گے اتنے لوگوں کو اپوائنٹ کریں گے تاکہ یہ ادارہ بہتر ہو جائے مثال کے طور پہ ہمارا پوسٹ آفس کا ادارہ ہے تقریباً 1000 پوسٹیں اس کی ختم کر دی گئی ہیں گزشتہ 10 سال سے ہمارے پوسٹ آفس ڈپارٹمنٹ میں پوسٹیں کریٹ نہیں ہوئی ہیں آبادی اسی حساب سے بڑھتی جا رہی ہے ٹی سی ایس لیپرڈ اور جو دوسری کوریئر سروسز ہیں وہ مارکیٹ کیٹر کر رہے ہیں اور مارکیٹ کیٹر کس طرح سے کر رہے ہیں وہ نئی اپوائنٹمنٹس لے کے آ رہے ہیں ایک ایک سیکٹر میں انہوں نے 4-4 بندے ڈیپیوٹ کیے ہوئے ہیں جبکہ ہمارا المیہ یہ آتا جا رہا ہے کہ سیکٹر اور محلے تو نئے بنتے جا رہے ہیں اور ایک ایک بندہ 4-4 6-6 محلوں پہ ڈیپیوٹ ہے ڈیفینیٹلی پھر سیم ڈے سروس وہاں پہ ڈاک جو ہے نہیں پہنچے گی آگے چلی جائے گی تو اس طرح کے معاملات جو ہیں ڈاکٹر عشرت حسین صاحب چورن وہاں پہ بیچ رہے ہیں اور صرف جو سول ڈپارٹمنٹس ہیں ہم لوگوں کے جس میں میں بھی ہوں دیگر ملازمین بھی ہیں ان کے پیچھے لگے ہوئے ہیں پینشن کا بار بار کہا جاتا ہے میں آپ سے بار بار کہہ رہا ہوں اس میسج کو شیئر کریں بہت امپورٹنٹ انفارمیشن میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں کہ ہماری پینشن کا جتنا بھی بوجھ ہے اس وقت خزانے کے اوپر عشرت حسین صاحب کٹ لگاتے ہیں آ کے سول اداروں کے اوپر پوسٹیں کریٹ کرنی ہے ڈاؤن سائزنگ کرنی ہے انسٹیٹیوشنل ریفارمز کرتے ہیں سول اداروں کے اوپر لا کے یہ ڈاؤن سائزنگ کی جاتی ہے یا اداروں کو بیچنا ہوتا ہے جبکہ حقیقت یہ ہے کہ ہمارا جو پینشن وفاق جو پینشن کا بجٹ جس کے اوپر وہ کمپرائز کرتا ہے ہمارے آرمی کا جو جوان ہمارے ساتھی سر آنکھوں پہ ہماری آرمی ایسی بات نہیں ہے جب وہ ریٹائرڈ ہوتے ہیں تو ویسے تو اپنی تنخواہیں وہ ڈیفینس پیڈ امپلائیڈ ہیں مگر پرویز مشرف نے اپنے دور کے اندر جو پینشن تھی ان کی انہوں نے کہا کہ جی یہ تو ریٹائرڈ ہو جاتے ہیں سول ہو جاتے ہیں تو یہ سارے کا سارا پینشن کا بوجھ سول جو بجٹ ہے اس کے اوپر آ جاتا ہے تو یہ ساتھیوں کو پتا ہونا چاہیے عمران خان کو بھی پتا ہونا چاہیے اور دیگر جو وزیر مشیر بیٹھے ہیں ان کو بھی کہ جو آپ کٹ لگاتے ہیں تنخواہوں کے اوپر یا پینشن کے حوالے سے وہ تو ڈائریکٹ آپ سول امپلائیز کے اوپر لے کے آتے ہیں جو آپ کا فوکس ہے سول امپلائیز کے اوپر ہے جبکہ اس کا
70% जो पेंशन की कंट्रीब्यूशन है, मैं बार बार कहता रहा हूं और अभी भी मैं ये कह रहा हूं कि पेंशन हमारे उन तमाम मुलाजमीन का हक है जो सिविल में है या आर्मी में है, बल्कि आर्मी के जवानों का तो ज्यादा हक है कि जिन्होंने अपनी जवानियां कुर्बान कर दी हैं इस मुल्क को सर्व करते हुए, बिल्कुल जिस तरह से हमारे वालदैन हमें सारी उम्र पालते हैं और एंड पे हमारा फर्ज है कि हम अपने वालदैन की खिदमत करें, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का भी ये फर्ज है कि वो पेंशनर्स की खिदमत करें, जो पेंशनर्स हैं उनकी देखभाल गवर्नमेंट का जो है उसके ऊपर आ जाता है। एक तो ये मामलात हो गए। बाकी पे एंड पेंशन कमीशन गुज़िश्ता एक साल पहले तकरीबन 24 अप्रैल के अंदर ये बना था, डेढ़ साल उसका हो गया है। हमसे 11 फरवरी के एहतजाज में भी ये कहा गया था कि ये जो सिफारिशात है इस जून तक आ जाएंगी। मुसद्दका इतलात ये है कि पे एंड पेंशन कमीशन की जो सिफारिशात थी वो भी 15-20% के हवाले से थी, जो इंटरिम रिलीफ के हवाले से आया, मगर 10% का रिलीफ वफाक में और तमाम सूबाई मुलाजमीन को मिला। इसके साथ साथ अपग्रेडेशन के हवाले से जो मामलात, हमारा एक एग्रीमेंट हुआ था 4 एडहॉक रिलीफ जम करने के हवाले से हुआ था। पे एंड पेंशन कमीशन की इनिशियल रिपोर्ट के अंदर जो मेरी मुसद्दका इतलात है उसके अंदर यह है कि उन्होंने कहा है कि हर 4-5 साल के बाद जो है पे स्केल रिवाइज होने चाहिए, तो यह टाइम हो चुका था, पे स्केल रिवाइज हो जाने चाहिए थे, जो कि नहीं किया गया। अपग्रेडेशन के हवाले से साथियों को मैं बताता चलूं, बहुत से लोग चोर दरवाजों से, कोई कायमा कमेटी में घुस गया, कोई कहां पे घुस गया, एक इतने बड़े प्लेटफॉर्म के ऊपर पहुंच के अगर मुलाजमीन का केस डिफेंड ना किया जाए तो ये ज्यादती है। मैं बार बार उन लोगों से भी यही कहता रहा हूं कि जिनके पीछे मुलाजमीन की बैकिंग नहीं है वो धड़ल्ले से जाके बात मुलाजमीन के हकूक की नहीं कर सकते। वो तो चोर दरवाजे से छुप के जाते हैं और उनका एक ही मकसद होता है, 4 तस्वीरें खिंचवाए और आके बोले कि हमने नुमाइंदगी कर दी, जबकि हकीकतन आपके पीछे अगर मुलाजमीन की बैक हो तो वो ग्रेड 1-16 की बात की करें, अपग्रेडेशन की ना करें, सूबों की बात ना करें, तो मुलाजमीन के नुमाइंदे वहां पर डट के ये कह के आते हैं कि हम अक्रॉस दी बोर्ड ग्रेड 1-22 की लड़ाई लड़ रहे हैं, हमारे अपग्रेडेशन के मामलात हैं, सूबों के साथी हैं, उनके मसले हल होंगे तो तभी ये मामलात जो है मुजाकरात इनको हम फ्रूटफुल कहेंगे, अदरवाइज हम इसका बायकॉट करते हैं। और ये अमली तौर पे हम वफाक में कर चुके और 10 फरवरी का जो एहतजाज था 11 फरवरी को अमली तौर पे कुछ चीजें रिटन एग्रीमेंट की सूरत में हम लेके आए, मगर हायर किस्मत के जिनसे हमारा वास्ता पड़ा है, आज किसी साथी, तमाम तंजीमों के यहां पे साथी हैं, किसी भी सियासी जमात से जब से ये तहरीक चली है मैंने अपनी एफिलिएशन जाहिर नहीं की है, और दूसरा किसी सियासी जमात के खिलाफ भी हमने बात नहीं की, बल्कि सिटिंग गवर्नमेंट के खिलाफ भी बात नहीं की है, मगर आज अफसोस के तहत मुझे कहना पड़ रहा है कि जो वफाकी वज़रा जिन्होंने एक एग्रीमेंट साइन किया और इस्टेब्लिशमेंट डिवीजन और फाइनेंस डिवीजन के लोग वहां पे मौजूद थे, अगर इन्होंने अपोज करना था तो ये उस टाइम करते। 6 अक्टूबर से ये हमारे साथ मुजाकरात की टेबल पे थे, अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी, तकरीबन 5-6 महीने ये और ऑलमोस्ट 1 साल होने को है। अभी लेटेस्ट अपग्रेडेशन के हवाले से मैं साथियों को बताता चलूं कि क्लियर कट इनकार नहीं है इसके ऊपर, बातों की हद तक जाएं तो इतनी तसल्लियां हैं कि शायद मुझे किसी और जगह से तसल्ली ना होती, मगर अंदर से खबरें ये भी आ रही हैं कि अपग्रेडेशन के अंदर ये गंद घोलने के लिए जा रहे हैं। अल्लाह ना करे कि ऐसा हो, मगर नेगेटिव समरी के हवाले से खदशात सामने आ रहे हैं, कुछ साथियों ने मुझे बताया है। मुलाजमीन को मैं आगाह कर रहा हूं आज की डेट में समरी रेगुलेशन विंग में इस टाइम मौजूद है, 12 मीटिंग्स हो चुकी और हाईएफ्स के साथ जॉइंट सेक्रेटरी एडिशनल सेक्रेटरी तक आज भी मीटिंग हुई, मुझे तसल्ली ही दी गई है। मगर जितना टाइम हो चुका है, इस मैसेज को शेयर करें, दाल में कुछ काला लग रहा है।
चीजें कुछ सामने आ जाएंगी। जो लेटेस्ट मेरे तक इंफॉर्मेशन है कि अकाउंट ऑफिसर के पास है फाइनेंशियल इंपैक्ट निकालने के हवाले से कि ये जितने भी कैडर्स हैं इसका फाइनेंशियल इंपैक्ट कितना आना है। मुलाजमीन के लिए मैसेज है तैयारी रखें, जो सूबों में भी इन्होंने जुल्म किया है मुलाजमीन के साथ, जब आपने मरात देनी है ताकतवर डिपार्टमेंट्स को तो आप रनिंग बेसिक पे पे दें, मगर जब तफरीक खत्म करने की बारी आती है तो इनिशियल बेसिक पे के ऊपर। यहां पे मैं कहूंगा उन थिंक टैंक्स को जब तफरीक खत्म करने के हवाले से इसके ऊपर वर्किंग कर रहे हैं कि कोई शर्म होती है, कोई हया होती है। इंशाल्लाह ताला मुलाजमीन एक दफा फिर निकलेंगे और आपको बताएंगे कि डिस्क्रिमिनेशन किस तरह से खत्म हो सकती है, किस तरह से होगी। ये नहीं हो सकता कि आप चिकन बांटे गर्दन और उसके पंजे और आंते तो एक तरफ दे दें और जो अच्छी अच्छी बोटियां वो फिर तगड़े महकमों को दे दें। आप जिंदा मिसाल, जिन महकमों के साथ हमारी तफरीक थी सेनेट नेशनल असेंबली और दीगर अदारे, उनको तीन तीन एजाजी ऑनरेरियम दे दिए गए, यानी कि मार्च से लेके जून तक जो चार महीनों का हमें डिस्पेरिटी रिडक्शन अलाउंस मिला था, ये तीन ऑनरेरियम की सूरत में पूरे साल का जो है डिस्पेरिटी रिडक्शन अलाउंस ले गए। तफरीक इंशाल्लाह ताला दूर करवाएंगे, मगर उसके लिए आप मुलाजमीन को अमली तौर पे बाहर निकलना पड़ेगा। फेसबुक पे बैठ के, घरों पे बैठ के, अगर आप ये समझते हैं आपकी अपग्रेडेशन हो जाएगी और दीगर मामलात मिल जाएंगे तो ऐसा हरगिज भी नहीं है। बहुत अच्छी तरह मुलाजमीन को पता है कि सूबाई मुलाजमीन ने और वफाकी मुलाजमीन ने कितनी कायदीन ने कितनी बड़ी कुर्बानी दे के अपनी नौकरियों को दाव पे लगा के जेलों में जाके ये जो डिस्पेरिटी रिडक्शन अलाउंस या स्पेशल अलाउंस मिला है ये इतने आराम से नहीं मिला है। इस मैसेज को शेयर करें। इंशाल्लाह ताला ईद के बाद आपको कहा था एक दो रोज के अंदर बैठ के कंप्लीट स्ट्रेटजी के साथ एक होमवर्क के साथ इंशाल्लाह ताला आएंगे। बजट मौजूद है पे के हवाले से भी और पेंशन के हवाले से भी। ये मुलाजमीन का हक है और हर सूरत में मुलाजमीन को इनका हक दिलवाया जाएगा, खास तौर पे उस एग्रीमेंट के ऊपर अमल दरामद करवाया जाएगा जिसके पीछे मुलाजमीन ने कुर्बानी भी दी और कायदीन जेलों तक भी गए हैं इंशाल्लाह ताला। दुआओं में याद रखिएगा, साथ ही इस चीज का मजाक उड़ाते हैं मगर यह बहुत जरूरी है कि अपने सफों में इतिहाद रखें और जो मुनाफिकीन आस्तीन के सांप सफों में बैठ के आपकी जड़ें काट रहे हैं, मुलाजमीन की जड़ें काट रहे हैं, उनसे बचें। खास तौर पे उन मुलाजमीन और उन कायदीन के लिए मेरा ये मैसेज है जो कि बजट के हवाले से कहते थे कि हम बजट का इंतजार करेंगे, बजट के अंदर बहुत बड़ा रिलीफ मिल रहा है, बजट से पहले हमें एहतजाज नहीं करना चाहिए, बजट सुन के हम अपना फैसला करेंगे। आए फैसला करें, इंशाल्लाह ताला हम आपके शाना बशाना खड़े होंगे, मगर ऐसा हरगिज ना होने देंगे। पहले भी आप करते आए कि एहतजाज की कॉल तो कोई और दे और एक बंद गली से आप घुसे और बोले जी हम भी अवाम की नुमाइंदगी कर रहे हैं। आए अमली तौर पे मुलाजमीन के लिए कुछ करना चाहते हैं, निकले और मुलाजमीन को कोई रिलीफ लेके दें। कायदीन के लिए मैसेज है, आपका बहुत बड़ा रोल है जो इस पूरी तहरीक में रहे थे और आप लोगों की साबित कदमी और इत्तेहाद की वजह से यह मुमकिन हुआ है। तो अल्हम्दुलिल्लाह तमाम कायदीन एक पेज के ऊपर मौजूद हैं और इनको होना भी चाहिए। अपने सफों में इत्तेहाद रखिएगा। बहुत शुक्रिया।